हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूँगा R2 के बारे में शॉर्टली। तो डॉक्टर एकेवेग R2 होम्योपैथी ड्रॉप्स है, जो कि गोल्ड ड्रॉप्स के नाम से जानी जाती है हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए। मतलब कई बार आपने ऐसे देखा होगा कि एकदम से हार्ट बीट तेज़ हो जाती है या फिर एकदम से आपको दर्द होने लग जाता है सीने में, तो एलोपैथी ना ट्राई करके आप ये होम्योपैथी ट्राई कर सकते हैं। ये इसके इंग्रेडिएंट्स डले हुए हैं, आप देख सकते हैं, मैं दिखा रहा हूँ। और आप ये ड्रॉप्स लेंगे कैसे? लाइक गुनगुने पानी में पान 2 से 3 लीजिए, 2 से 3 बार, और इसको 10 से 15 ड्रॉप्स उसमें डाल के लीजिए गुनगुने पानी में। सो आपको ये हेल्प करेगी हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए। मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये सारी लिस्ट है और ये मेडिसिन कुछ ऐसे दिखेगी। आपको ये लेनी हो तो मेडिकल हाउस, होम्यो आई और पे ले सकते हैं आप।